बंधुगण आज मु आपनको एक बहुत पुराना घरोई उपचार बनैबा शिखेबी जार प्रयोग करी आपनक छाती रे जमा कफ बा जदि आपनको बहुत अधिक थंडा होई निश्वास प्रश्वास नबार असुविधा हेउछि बा जदि आपनको बहुत अधिक कास हेउछि एवं कास कारणरू राति सारा निद ठीक से हेउ नाही तेबे आजिर एही घरोई उपचार को निहाते ट्राई करंतु। केवल दुई थर यार प्रयोग करिबा द्वारा आपनको हेउथबा भयंकररू भयंकर कास एवं कफ दूर होई जिवो। आजिर एही उपचारटी पिला बुढ़ा समस्तक पई एक रामबाण रेमेडी अटे। जदि आपनको कफ बा कोल्ड भली समस्या अछि एवं राति रे सोइबा समय रे आपनको छाती रु सं सं आवाज आसुची तेबे आजिर एही रेमेडीटी निहाती ट्राई करंतु। किंतु ताहा पूर्व मु आपण माने कहि रखिबी जदि आपण माने जे हम चैनल को सब्सक्राइब करनांती तबे तळे थिबा सब्सक्राइब बटन ऊपर क्लिक करी हम चैनल को सब्सक्राइब करि नियंतु एवं पाखे थिबा नोटिफिकेशन बेल ऊपर निहाती क्लिक करंतु। या द्वारा हम जो नूतन वीडियो अपलोड करबी ता नोटिफिकेशन आपण माने प्रथम पाई परिबे एवं हम चैनल माध्यम रो बहु किछि सिखणे जिंस आपण माने सिखिबा को पाइबे। एहाको बन्या पई आपनको प्रथम सामग्री आवश्यकता पड़िबो ताहा अटे जुआणी। जुआणी आपनको रोषेई घरो आपनको बहुत सहज रे मिल जिवो। जदि न मिले तेबे कोनसी ग्रोसरी बा तेजराती दुकान लो एहा आपनको मिल जिवो। मु एठारे 3 रु 4 चमच जुआणी नै अछि। एबे आपनको एथि पई द्वितीय सामग्री आवश्यकता पड़िबो ताहा अटे कर्पूर। कर्पूर जहा आपनको ठाकुर घरो आपनको बहुत सहज रे मिल जिवो। आपनको 5 रु 6 टी एमिति कर्पूर बटिका आवश्यकता पड़िबो। एबे आपण गोटे कॉटन बा सूता कपड़ा नियंतु। सूता कपड़ा छडा आपण अन्य कोनोसी कपड़ार प्रयोग एथिरे करंतु नाही। एबे आपण एथिरे 3 रु 4 चमच जुआणी ढाळंतु। जेते अधिक जुआणी नेबे सेते भलो हेबो। एही जुआणी केवल थरक पाई नुहे याको आपण बहुत दिन पर्यंत व्यवहार करि परिबे हेले अधिक दिन एहार प्रयोग करिवार आवश्यकता पड़िबो नाही। एबे आपण एथिरे 5 रु 6 टी कर्पूर पकांतु। किंतु मैं एठारे आ गोटे कथा कहि रखिबी जदि आपनक पाखरे कर्पूर नाही तेबे आपण एथि पई विक्स वेपोर प्रयोग करि परिबे। केमिति करिबाको हेबो मु आगु को कहिबी। जदि आपण जुआणी एवं विक्स रो प्रयोग करिबे तेबे कर्पूर रो प्रयोग एथिरे करंतु नाही। प्रथमे आपण जुआणी को बांधी एक पुटुली बनै दियंतु। एबे आपण गैस रे तावा बसांतु एवं लो फ्लेम बा धीमा आंच रे एहा को गरम करंतु। बेसी गरम करिवार आवश्यकता नाही। एबे आपण बनेथिबा पुटुली को एथिरे गरम करि नियंतु। एमिति धीरे धीरे एहा को किछि समय पई गरम करि नियंतु। बेसी गरम करिवे नाही नहले आपण एथिरे सेक देई परिबे नाही। हल्का एमिति गरम करि नियंतु। एबे आपण विक्स रो प्रयोग एथिरे केमिति करिवे जानि नियंतु। छाती रे जो कफ जमी अछि सेही जगह रे विक्स अल्प नै प्रथमे एही परि लगेई दियंतु। भलो भाबरे लगांतु। तापरे आपण गरम करिथिबा पुटुली सहायता रे सेठारे एही परि सेक दियंतु। जदि छोट पिला को सेक देउ अछंती तेबे ध्यान रखिबे एही पुटुली जेमिति अधिक गरम नथिबो। दिनकू 2 रु 3 थर आपण एथिरे सेक दियंतु। द्वितीय थर पुणी जेतेबेले सेक देबे एही पुटुली को पुणी हल्का गरम करि दियंतु। 2 रु 5 मिनिट निहाती एथिरे सेक दियंतु। पिला हुंतु बा बुढ़ा समस्त को बहुत अधिक आराम मिलिबो। एहार थोरे प्रयोग करि देखंतु आपनको थंडा कास कफरु बहुत आराम मिलिबो। ठीक से निश्वास नहीं पारिबे एवं भलो से सोई पारिबे। आशा करूचे आजिर एही सहज घरोई उपचारटी आपनको निहाती भल लागिथिबो। जदि आजिर एही वीडियोटी आपनको टिके भल लागथाय ते गोटे लाइक करंतु एवं एमिति प्रकार वीडियो देखिया पय हम चैनल को सब्सक्राइब करंतु। ते बंधुगण आज पय एतिकी पुणी देखा हबो नूतन सुंदर अध्याय। धन्यवाद।